दोस्तों ये आदमी इस लड़की को धोखा देकर शादी कर रहा होता है। तभी इसको अफसोस होता है कि नहीं, मुझे अपना असली चेहरा इसको दिखा देना चाहिए, मुझे इस लड़की को धोखा नहीं देना चाहिए। तो फाइनली दोस्तों आज ये लड़का अपना असली चेहरा दिखाने वाला है। तो दोस्तों इस आदमी का असली चेहरा देखकर इस लड़की के तो होश उड़ते हैं, लेकिन आपके भी होश उड़ जाएंगे इसका असली चेहरा देखकर। तो यार वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो में बहुत मजा आने वाला है। तो सबसे पहले ये आदमी अपना कोट उतारता है और फिर धीरे धीरे अपना मास्क उतारने लगता है। और इस आदमी का मास्क उतारने के बाद इस लड़की का जो रिएक्शन होता है ना, वो देखकर मजा ही आ जाएगा। लेकिन वो देखने से पहले तो अपनी मम्मी से बहुत प्यार करता हूँ। अगर आप अपनी मम्मी से प्यार करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और कमेंट में कुछ लिखना ही है तो लव यू माँ जरूर से लिख देना। फाइनली दोस्तों आप इस लड़की का रिएक्शन देख सकते हो, ये लड़की बहुत खुश होती है और इसी से शादी कर लेती है।